तो आज हम लोग खेलने ने एयरसॉफ्ट एफी रोब्लॉक्स गेम है। एक बहुत ही ज़्यादा सुना है इस गेम को मैंने। वो देखो एक बंदा देखो। भाई बंदा कहाँ से मार रहा है? ऐसा लग रहा है ना पिंग पोंग बॉल छोटा। भाई मैं मेन्यू में जाना चाह रहा हूँ और ये जाने नहीं दे रहा क्योंकि इनको लगता है कि मैं भाई बंदे कहाँ से मार रहे हैं? लोड आउट है भाई, कोई और भी गन दे दो, ये फ्री है। दे देना, ऐसा नहीं है। अरे बाप रे, तो फिर मैं खेल के जाता हूँ। दिख रहा है, मारने तो दे भाई यार, बंदे भी कैसे मार दे रहे या कैसा भी है। क्यों हमारी टीम भी नहीं मार पा रही इसके सामने? यार मैंने उसको देखा तो ये ना, पेड़ के पीछे से मार रहा है। अभी जाके मरा है वो। यार उसको मैंने देखा M4A1, पर भाई वो तो M16 है। यार एक और मारा, एक और मारा, एक और मारा। यार इधर स्पॉन होना है। यार मैंने उसको देखा। नहीं, ये लोग ज्यादा किल कर पा रहे हैं। भाई बहुत सारे लोग मारेंगे वैसे। देखा तो आप लोगों ने, बोल भी क्या रहा हूँ। ये लोग स्कार ऐसे ही मार रहे हैं। किसी के पास M4A1 है। देख रहे हो, उधर ही है। आया उनको पता क्या है, हम उनको खुद नहीं देख पा रहे। किसी ने शॉटगन से मारा है।
तब भी भाई बहुत सारे लोग मार पा रहे हैं। यार रुको रुको, वो पास कैसे चल पा रहे? फाइनली मरा। लिटरली उनके 65 हो गए थे। भाई वो कैसे आ गया यार? ये ना बहुत ज्यादा क्या कर रहे हैं। इसके पास भाई बहुत सारा गन है। मेरे को पिस्तौल चाहिए पड़े। एक बंदा है, एक 47 एक रखा है ना, इससे ना हो नहीं पा रहा है। मैं ऐसे देखा ही नहीं जा रहा है। वही बंदा एक और बार मारा गया है। कहते हैं ना लोग, एक बार अगर कोई मारा गया तो दूसरी बार में वो ही मारा जाता है। भाई मैं उसी को मारा, वही वो भी एक हम भी देखा ना क्या है यार एक 47। मैं नो स्कोप कर रहा हूँ सबको। भाई उनके भाई ज्यादा है। अच्छा डेवलप किए हैं। अभी ये मैच ऐसे मैंने कहीं तो देखा यार। ये मेरे हिसाब का ना सबसे ना बेस्ट मैप है, तो एक बहुत अच्छा गेम है। हाँ इसके फिजिक्स भी कुछ सही है। मैं ऐसा लग भी नहीं रहा है कि मैं एक गेम के अंदर हूँ। ऐसा लग रहा है कि मैं एक फ्री फायर नहीं। अब है यार, जो भी है ठीक है। अगली गनी नहीं हम स्नाइपर बन जाता ना। और अभी हमारे पास उतने पॉइंट नहीं है। अरे हम ही जीत रहे। मैं मारा यार 118 हो गए। इसमें ना एक बात और है कि जितने तुम गेम
मैं मारोगे ना उतने तुम्हें कॉइन मिलते हैं। यार मेरे को दिखा रहा है, फिर मारा नहीं यार, मैं तो ऐसे ही जीत जाऊंगा फिर। यार मैं उसको मारना चाह रहा हूँ, वो मर ही नहीं रहा है। नहीं मारा गया। 100 पॉइंट्स एक्सपी। जितना मैं ना एक्सपी मिलेंगे ना उतने ना मैं वो मिलते हैं। ये मैं कहाँ से मारूं, तू ही खुद ही बता। मेरे को ना ऐसे रहने में अच्छा लग रहा है, मतलब भाई सेफ। 60 बुलेट है। ये कैसा गन्स है यार। हेडशॉट नहीं मार पाया मैं। कोई कर नहीं सकता हूँ क्या मैं? यहाँ पर 18 और यहाँ पर 60। मैं कुछ सोना है। मैं अभी मान देता 200। क्या बात कर रहा है, 200 कैसे है? जंगल लोगों को समझ में नहीं आ रहा क्या नहीं, दोनों ही सही है। सी कम भाई, दोनों ही कुछ ज्यादा है। और हमारे पास है 306। मेन्यू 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 नहीं, 1000 है मेरे पास, 3000 नहीं है। एक बंदा AK-47 लेके ही बैठा है तब से। एक कौन क्या होता है उसको, क्या मैं किसी से कम नहीं है। इनोड कवर नहीं कर रहे, नोट करो। यार मैंने उसके पीछे मारा। कितने एक्सपी हुए, जितने भी हुए हमें क्या फायदा। मैंने जो भी हो यार, मैंने ये स्टोर कभी नहीं चेक किया भाई, पूरा हेडशॉट रहा है। हाँ मैंने उसको पहले ले लिया।
जल्दी ये गनी ने का यार देख सकते हो तुम, ये बहुत बड़ी वीडियो नहीं होने गई है। हाँ रख तो रहा है यार, 16 है। जब मैं यार एयरसॉफ्ट पी खेलो यार, मजा आएगा। कभी कभी ना इसके अंदर ना ऐसा दिए हुए नहीं रहते, तुम्हें ब्रिज के साथ करना पड़ता है। जिनकी मेमोरी खाली है वो खाली ही नहीं है। या मैं उसको मार रहा हूँ तब भी नहीं मारा हुआ। मैं सेकंड नहीं करूँगा। I'm 16 जो कि अभी मेरे को मिल नहीं रहा है। हाँ? मेरे को नहीं आना। हाँ तूने मंगाया था उस दिन, मैं तो ये वाला खाऊंगा। हाँ कबाब नहीं खाऊंगा, तेरी वजह से मैं कबाब नहीं खाऊंगा, ये खा चुका। मैंने कब बोला? मम्मा देखो भैया ने मैं देख सकते हो तुम भाई, मैं 10 भी हो गया। मार से नहीं हम लोग ना क्यों है हम लोग देखे कितने मिले 500। चल क्या नहीं लगा कर तो रहे। तो आज के हम लोग तब तक के लिए बाय बाय।